अगर आपको डकार आने की बहुत तकलीफ रहती है, जी हाँ, डकार आना, तो इस वीडियो को बिल्कुल पूरी तरह से अंत तक देखिए, क्योंकि हमारे एक सब्सक्राइबर भाई ने हमसे पूछा था, जिनका नाम है सोनम जस्सी, डकार प्रॉब्लम सोल्यूशन प्लीज। तो वीडियो को बिल्कुल पूरी तरह से अंत तक देखिए, और उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बिल्कुल निःशुल्क है, बटन बिल्कुल नीचे है। मेरा नाम विक्रांत सावंत है। फ्री सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सावंत योगा को और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले मेरे वीडियोस को देखने के लिए। नमस्कार, धन्यवाद। बहुत अच्छा लगा आपने इस वीडियो के ऊपर क्लिक किया है। जैसे कि आप जानते हैं, हर दिन लगातार हम आपके साथ कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसे वीडियो शेयर करते हैं जिसकी मदद से आप अपने जीवन को थोड़ा सा सहजता से, थोड़ा सा और खुशी के साथ व्यतीत कर पाएं। डकार आना बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, ऐसी कोई बड़ी सी प्रॉब्लम नहीं है, और उसके कारण बहुत सारे हो सकते हैं, पर उसमें से कुछ कॉमन कारण ये है कि आप खाना अपना जब चबा रहे होते हैं तो बहुत मुंह खोल के चबाते हैं, तो इसकी वजह से आप बहुत एयर इनटेक कर लेते हैं, तो उसकी वजह से भी कई बार डकारें हो जाती हैं, या बहुत सारे दूसरे भी कारण हो सकते हैं। तो उसमें आप कर क्या सकते हैं? देखिए, बहुत कॉमनली सबसे पहली चीज जो आप करना चाहिए, खाना खाने के तुरंत बाद आप वॉक करने निकल जाते हैं, वो मत कीजिएगा। खाना खाइए, थोड़ा सा समय बैठिए, मीनिंग 10 से 15 मिनट बैठिए, आपका खाना थोड़ा सा सेटल हो जाने दीजिए, क्योंकि जब आप तुरंत चलने निकल जाते हैं तो बेसिकली जो आपकी डाइजेशन को एनर्जी चाहिए होती है, वो आपके वॉकिंग में एनर्जी यूज हो जाती है। तो करना क्या है आपको, खाना खाने के पश्चात आप तुरंत वॉक मत कीजिए, थोड़ा समय रुकिए, 10, 15, 20 मिनट के बाद वॉक लेने जाइए, तो ज्यादा बेटर होगा। उसी के साथ आपको क्या करना है, खाना खाने के बाद आप सौंफ खाइए। जी हाँ, 1 चम्मच से 2 चम्मच सौंफ खाइए। सौंफ से क्या होता है, आपका पाचन अच्छा होता है, और अगर आपकी जो बर्प में कई बार बहुत स्मेली बर्प्स भी होती है, तो उसमें भी आप देखेंगे आपको अच्छा महसूस फील होगा। अदरक की चाय, जी हाँ, केवल अदरक को थोड़ा सा पीस के, कूट के, उसको पानी में डाल के उबाल के उसको गर्म पानी करके पीजिए। इससे भी आपको आपके डकार में बहुत सहूलियत मिलती है। प्लस अगर आपके पास बबून की चाय की पत्ती है, यानी बबून के सीड्स या बबून की चाय है, जो आपको कहीं पे भी मिल जाती है, किसी भी दुकान में मिल जाती है, उसकी चाय बना के आप पीजिए। इससे भी आपकी जो बर्ब्स होती हैं, जो डकारें होती हैं, वो कम हो जाती हैं। पर उसी के साथ आप खाना खाने के बाद थोड़ा समय के बाद, 15-20 मिनट या आधा 1 घंटे के बाद, जब थोड़ा खाना सेटल हो जाए, तो आप केवल पवन मुक्त आसन कीजिए, और वो पवन मुक्त आसन करने से आप देखेंगे कि आपकी जो डाइजेशन पावर है वो इम्प्रूव हो जाती है, और कोई भी एक्सेसिव गैस रहती है वो आपकी रिलीज होती है। तो करके आप खुद ही देखिए, बहुत सिंपल सी चीजें हैं। पर इसी के साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि खाना आप बहुत ज्यादा मात्रा में, बहुत जल्दी मत खाइए, और मुंह खोल के हंसते हंसते मत खाइए, शांति से खाइए, अच्छे मन से खाइए, तो आप डिफरेंस खुद ही देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूजफुल लगा, तो इसे बिल्कुल अभी अपने दोस्तों और मित्रों के साथ जरूर शेयर कीजिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए, बिल्कुल निःशुल्क है, बटन बिल्कुल नीचे है। अगली वीडियो तक नमस्कार, मेरा नाम विक्रांत सावंत है। फ्री सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सावंत योगा को और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले मेरे वीडियोस को देखने के लिए।